हाय फ्रेंड्स, शिवम IT सर्विस में आप सभी का स्वागत है। फिर हम आए एक न्यू वीडियो के साथ। न्यू सिस्टम है हमारा, ये असेंबल है जो कि AMD का Ryzen 5 5600G ये CPU है AMD का। इसके साथ में हम यूज़ करेंगे गीगाबाइट का मदरबोर्ड है B550M DS3H। साथ में हम इसके साथ हम यूज़ करेंगे XPG का D60 मॉडल 8GB रैम है हमारा, जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज़ में आता है। ये हम इसमें दो यूज़ करेंगे। इसके साथ हम यूज़ कर रहे हैं कुर्सियल का 500GB T3 जो कि NVMe है। इसके साथ में हम ये यूज़ करेंगे और इसके साथ हमारा ये कीबोर्ड हो गया है कूलर मास्टर का। इस कूलर मास्टर का ये हमारा कीबोर्ड है और इसके साथ हम कॉम्बो कीबोर्ड है ये कूलर मास्टर का कीबोर्ड और माउस। इसके साथ हम यूज़ कर रहे हैं एसर का रेट्रो सीरीज़ मॉनिटर है ये 24 इंची 165 हर्ट्ज़ IPS मॉडल ये हमारा मॉडल है। रिस्पॉन्स टाइम 0.5 ms का ये मॉनिटर है एसर का। इसके साथ में हम ये यूज़ कर रहे हैं और साथ में हम इसके साथ हम यूज़ कर रहे हैं गीगाबाइट का P550W SMPS है, ये हम यूज़ कर रहे हैं। इसके साथ हमारा एंटी स्पोर्ट्स का ये कैबिनेट यूज़ कर रहे हैं। सर का हमारा एक एक्स्ट्रा माउस का डिमांड था, सर ने एक्स्ट्रा माउस एक परचेज़ किया है, तो सर का ये रेड गियर का माउस है। बाकी आप बने रहिए हमारे वीडियो में। अभी हम टोटली पूरा असेंबल करेंगे और रेडी होने के बाद फिर हम आपसे मिलते हैं।
अभी हमारा ये सिस्टम असेंबल होके पूरा कंप्लीट हो चुका है सिस्टम हमारा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये अभी हमारा सिस्टम पूरा रेडी हो चुका हुआ है। सर ने हमारा परचेस किया था ये, तो अभी हम सर से जान लेंगे हमारे यहाँ का सर को सर्विस कैसा लगा। तो बहुत ही सुंदर से ये जो असेंबल है मुझे करके दिया है सर लोगों ने, तो ये असेंबल मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो आप सब भी यहाँ पर आ सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा असेंबल करके देते। तो आपको भी कोई भी इंक्वायरी हो तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कांटेक्ट नंबर है 9933164650। इस नंबर पे व्हाट्सएप भी है, आप व्हाट्सएप भी हमें कर सकते हैं। एनीवे भी हमारा लोकेशन खोजने में आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप गूगल कर सकते हैं। एनीवे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आप बने रहिए हमारे चैनल के साथ, फिर हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में न्यू सिस्टम के साथ। तब तक लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।